कठफोड़वा पक्षी सर्दियों के लिए एक सूखा पेड़ खोजकर उसमें ओक का फल फिट करने के लिए उसी के आकार का छेद बनाता है। प्रत्येक छेद बहुत सोच समझ के बनाता है। यदि छेद बड़ा हुआ तो फल ढीला रह जाएगा और दूसरी चिड़िया आसानी से उसे चुरा लेंगी, और अगर छेद छोटा होगा तो फल टूट फूट कर नष्ट हो जाता है। यह पक्षी एक सूखे तने में 50,000 तक छेद करता है। ये ओक खाकर कठफोड़वा पक्षी सर्दियों के दिन आराम से गुजार जाते हैं।